सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, हमारी अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आपको खुश और आबाद रखे और आप सबके हाल पे रहम फरमाए। तो दोस्तों, आज हमारी एक फार्मर से बात हुई। वो हमें बता रहे हैं कि जानवरों को फ़िट कैसे रखा जा सकता है कि मेडिसिन का ख़र्चा भी बचे और बकरियां जो हैं वो तंदुरुस्त भी रहें। ये खड़े हैं, ये देखें, ये अपने बाड़े से लेके आए हैं। इनका फार्म नहीं था, इनके हाँ बाड़ा ही है, चलता है। तो ये देखें बकरियों के खाने का तरीका आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। ये देखें, और ये भी देखें, इधर ये भागेंगी, काफ़ी जगह है इनके पास, काफ़ी बड़ा मैदान है, इधर वो लेके आएँ। लेकिन ये चारा जो है वो काट के इसको अपने बाड़े में ही डाल देते हैं। तो यहाँ सिर्फ वॉक के लिए लेके आए हैं कि बकरियां जो हैं वो कुछ जड़ी बूटियाँ खा लें या अपने मनपसंद की चीज़ें खा लें, ज़रा भाग दौड़ लें। ये देख सकते हैं आप, ये देखें, इस तरह से बकरियां जो हैं ये इनको ज़रा इनकी वॉक बहुत ज़रूरी होती है। ये भागती हैं, वॉक करती हैं, चलती फिरती हैं, तो फिर ये फिट रहती हैं। तो इस तरह से इनका जो मेडिसिन का ख़र्चा है वो बिल्कुल ना होने के बराबर ही होता है। वो देखें, सामने दूर तक जा चुकी हैं बकरियां और अभी ये उनको उधर से जाके फिर लेके इस तरफ आ जाएंगे। इस तरह इनको घुमाए फिराएंगे क्योंकि 1 घंटा, और उसके बाद इसको दोबारा फिर बाड़े में बंद कर दिया जाता है। और इनकी जो रूटीन है चारा देने की बकरियों को, फिर उसी रूटीन से ये चारा उनको वहीं पे देते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, काफ़ी दूर जा चुकी हैं। और इसी तरह से जो बकरियां हैं ये खुश रहती हैं, चल फिर के, ज़रा बजाय के बाड़े में रहने के, इस तरह से ज़्यादा अच्छा महसूस करती हैं। और ये हम आपको दोबारा दिखा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, अभी ये देखना खा भी रही हैं, हालांकि ये खा के आई हैं अपने बाड़े से। चारा वगैरह जंतर का जो है इनका और गवारा है। ये देखें कि ये सारी खाने में भी मसरूफ़ हैं, कुछ मौज मस्तियों में मसरूफ़ हैं। ये देखें, इस बकरी को नीचे से पसंद नहीं आया और ये कितनी ऊपर से जाके खा रही है। ये देखें आप, ये देख सकते हैं आप। और ये देखें, सारी कुछ न कुछ खा रही हैं, जड़ी बूटियाँ मुख्तलिफ़ किस्म की। जब ये खाती हैं तो फिर ये कम ही बीमार होती हैं, इनको ऐसा कोई मसला नहीं बनता। इनकी डिवर्मिंग जो है वो बस करवाई जाती है वक्त के ऊपर, और बाकी इनका जो दूध है उसका भी वो जायका चेंज नहीं होता क्योंकि ये मुख्तलिफ़ जड़ी बूटियाँ खाती हैं। और सबसे बढ़ के जो इनकी वाक है, ये आप देख सकते हैं कि किस तरह से भाग रही हैं। और जैसे ही इनका मालिक इनको आवाज़ लगाएगा ये फ़ौरन उसके पास आ जाएंगी। ये इनको एक सिखाया जाता है, इनको भी आदाब सिखाए जाते हैं बाहर निकलने के बाड़े से कि इस तरह से जाना है, ऐसे आना है। ये फिर नुकसान भी नहीं करती किसी दूसरे लोगों का और अपने मालिक की आवाज़ को समझ जाती हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में लाजमी शेयर करें। हमारे चैनल के साथ आप जुड़े रहिए। हम रोज़ाना की बुनियाद पर अच्छी मालूमात गॉड फार्मिंग से रिलेटेड अपलोड करते रहते हैं। तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों, अपना बहुत सा ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।